हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल शुभम गुप्ता टेक्निकल पर। तो आप सब जानते होंगे, आप भी BN यूज़ करते होंगे। BN यूज़ करने में वॉइस प्रॉब्लम आ रही है। काफ़ी सारे लोग हैं जो BN यूज़ करते हैं, उनमें वॉइस प्रॉब्लम आ रही है। तो इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि BN जो यूज़ कर रहे हैं उसकी वॉइस प्रॉब्लम क्यों रही है, इसे कैसे ठीक करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसानी से आप BN प्रॉब्लम को यूज़ कर सकते हैं जो BN में वॉइस प्रॉब्लम आ रही है। अगर ये भी हमारे इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कोई भी नई अपडेट आती है तो आपको मिलती रहे। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे, आपको कुछ नहीं करना है, अपने सिंपल अपने BN ऐप पे आ जाना है। BN ऐप पे आ जाने के बाद अब जैसे ही आप BN ऐप पे क्लिक करेंगे, आपको 5 सेकंड का ऐड आएगा, फिर आपको यहाँ स्किप करना होगा। फिर आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल बता दूँ आपको कि यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको कोई यहाँ प्रोजेक्ट चुन लेना होगा। जैसे मैं चुनता हूँ, आपको मैं एक वीडियो चुन लेता हूँ। ये वीडियो मैंने चुन लिया। आप भी यहाँ, और अगर BN ऐप यूज करते हैं तो आप में पीछे यहाँ जो होता है इसे ऐड क्लिक कर डिलीट कर देंगे BN वाला। फिर उसके बाद आपको मैं एक सब्सक्राइबर बेल आइकन ऐड करके दिखा देता हूँ जिसमें वॉइस नहीं आएगी। आप यहाँ देख पा रहे होंगे, मैं ऐड करता हूँ सब्सक्राइबर वाला बेल आइकन। मैं इसे ऐड कर दिया, क्रोमा पे ले गया, इसे हटा दिया। फिर मैं चालू करके दिखा दे हेलो रहा गाइस, हूँ। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आप सबके लिए यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड बड़ी खबर लेके आया हूँ। आप सभी के लिए खुशखबरी निकल कर आई है, तो मैंने सोचा आप आप तक देखे पहुंचाना बहुत। होंगे कि जो बेल आइकन दबा लगाया मैंने, इसकी वॉइस नहीं आ रही। आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप अपने BN ऐप को अभी अपडेट नहीं किए हो तो BN ऐप को अपडेट कर लें। पहली बात, अगर आप अपने BN ऐप को अपडेट किए हैं तो उसके बाद आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जो भी आप म्यूजिक ऐड करेंगे या कुछ भी ऐड करेंगे, आपको हल्का सा स्क्रॉल करने के बाद, मैं बता दूं आपको, यहाँ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ एक वॉइस का लोगो दिखेगा। इस पे आपको क्लिक करना है, इसे फुल कर देना। हेलो गाइस, जैसे वेलकम ही माय आप फुल यूट्यूब चैनल। करेंगे तो आप इधर, सब मैं दिखा देता हूँ इसे दोबारा चालू करके। हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो आप सबके लिए यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड बड़ी खबर लेके आया हूँ आप सभी के लिए। आप देखे होंगे कि जो बेल आइकन है उसकी वॉइस आ रही। मैं म्यूजिक भी ऐड करके दिखा देता हूँ आपको। अगर आप इसकी वॉल्यूम फुल करने उसके बाद म्यूजिक ऐड करके दिखा देता हूँ आपको। आप यहाँ देख पा रहे होंगे, मैंने एक म्यूजिक ले लिया। म्यूजिक लेने के बाद आप यहाँ देख पा रहे होंगे, मैं इसकी वॉइस काट देता हूँ। आप यहाँ देख रहे होंगे, इसकी जब वॉइस काटेगी तो इस पर क्लिक कर रहा होगा। जैसे ही इस पर मैंने क्लिक किया, इसकी वॉइस कट गई। मैं चालू करके दिखा देता हूँ आपको। आप देखिए, बहुत सिंपल है। म्यूजिक की भी आवाज़ आ रही है, जो सब्सक्राइब बेल आइकन लगा है उसकी भी आवाज़ आ रही है। आपको जो BN ऐप की आवाज़ है, ये इससे फुल कर हेलो देना है गाइस, बस। वेलकम माय यूट्यूब। आपको और कुछ नहीं करना है। आपकी जो BN ऐप की आवाज़ है इसे फुल कर देना है, और आप बेल आइकन लगाएंगे या आप कोई भी म्यूजिक ऐड करेंगे, आपकी में वॉइस फुल आएगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली ट्रिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।